बातम्या मनोरंजन आणि व्हायरल बातम्यांसाठी यूथ महाराष्ट्र न्यूज चॅनल आजच करा हल्लीच्या काळात जोडप्यांमधील सगळ्यात मोठी समस्या म्हणजे बंधत्व प्रदूषण शहरीकरण मानसिक ताण रासायनिक घटकांच्या हवेतील वाढते प्रमाण खाण्यापिण्याच्या सवयी इत्यादी गोष्टींमुळे हार्मोन्स मध्ये बदल होतात आणि त्यामुळे समस्या उद्भवू शकते अशा जोडप्यांच्या पालकत्वाचे स्वप्न पूर्ण करण्यासाठी मदरहूड हॉस्पिटलने खारघरमध्ये त्यांच्या अत्याधुनिक मदरहूड फर्टिलिटी अँड आय व्ही एफ सेंटर सुरू केले हे केंद्र प्रजनन उपचाराच्या शोधात असणाऱ्या जोडप्यांना क्लिनिकल तज्ज्ञ धोरणशास्त्रातील आधुनिक तंत्रज्ञान अत्याधुनिक आय व्ही एफ लॅब आणि सकारात्मक गर्भधारणा साध्य करण्यासाठी जोडप्यांच्या प्रवासाला पाठिंबा देण्यासाठी एक अनुभव टीम उपलब्ध करून देत आहे नवी मुंबईतील खारघर येथील मदरहूड फर्टिलिटी अँड च्या शुभारंभाप्रसंगी नवी मुंबई डीसीपी पी रश्मी नांदेडकर प्रमुख पाहुणे म्हणून उपस्थित होत्या मदरहूड हॉस्पिटल महिला आणि बाल आरोग्य सेवेतील त्यांच्या व्यापक कौशल्यासह आता प्रजनन उपचार पुरवून वनत्वाने झुलणाऱ्या जोडपणकरिता आशेचं किरण ठरणार आहे बंगळुरू इंदूर गुडगाव नोएडा कोइंबतूर चंदीगड आणि आता खारघरसह अनेक शहरांमध्ये बारा प्रजनन केंद्रासह प्रभावी उपचार पुरवले जात आहेत आताओं के सभी हेल्थ केयर इश्यूज को एड्रेस करता रहा है और मदर और चाइल्ड हेल्थ केयर में इनफैक्ट वेमेन हेल्थ केयर एंड चाइल्ड हेल्थ केयर में मदर में बहुत बड़ा रोल है लेकिन फर्टिलिटी सर्विसेज डेडिकेटेड जहाँ पे नहीं थे वो हम स्टार्ट करने वाले हैं जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि फर्टिलिटी के प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा कॉमन हो गए हैं अभी अगर हम कहें कि सौ कपल्स हैं ऐसे जो प्रेगनेंसी के लिए कोशिश कर रहे हैं में से कम से कम पंद्रह से अठारह अच्छा कपल ऐसे होंगे जिन्हें मुश्किल आएंगी तो ये काफ़ी बड़ा केस लोड है आप समझ सकते हैं कि बहुत सारे लोग हैं जिनको इसकी ज़रूरत है पर ऐसा है कि इनफर्टिलिटी हमें आ, एक सामाजिक सोशल स्टिग्मा देती है हार्ट पेन देती है बट कोई फिजिकल पेन नहीं देती है इसलिए अनफॉर्चुनेटली इस समस्या को बहुत ज़्यादा एड्रेस इसके पहले किया नहीं गया तो हमारी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है एज अ लीडिंग मदर एंड चाइल्ड हेल्थ केयर फैसिलिटी uh, कि हम स्त्रियों uh, को मातृत्व धारण करने की क्षमता uh, बढ़ा सकें और उनको इसमें असिस्ट कर सकें उनकी हेल्प कर सकें कि वो अपने ड्रीम को अपने सप्नों को पूरा करें आई वी एफ के पूरे प्रोसेस में uh, कितना चैलेंजिंग है आप लोगों के लिए और कितना टाइम लगता है कितने प्रॉब्लम्स आती है इसमें चैलेंजिंग तो है ऐसा कहेंगे कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है इसमें काफ़ी कुछ इसका जो हिस्सा होता है वो शरीर के बाहर कंडक्ट करना होता है इसमें पहले स्त्री को करीबन दस बारह दिन के इंजेक्शन लगा करके अंडे तैयार किए जाते हैं फिर एक छोटे ऑपरेशन करके अंडे बाहर निकाले जाते हैं जो कि वन डे प्रोसीजर एक दिन का काम है उसके बाद हमारी जो लेबोरेटरी है उसके अंदर हम भ्रूण तैयार करते हैं उसके बाद हम महिला को बुला करके वो भ्रूण उनके घर में स्थापित करते हैं एंड इसका परिणाम आने तक लगभग दो हफ्ते और यानी कि एक पूरा महीना फिनिश आरंभ किया और उसका परिणाम आ गया उसको लेकर पूरा एक महीना लगता है कुछ। जी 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 बिकॉज अगर हम देखें कि कौन से कारणों से फर्टिलिटी कम हो रही है या ये समस्याएं बढ़ रही हैं उसमें उम्र का बहुत बड़ा योगदान है स्पेशली लेडी की उम्र का बहुत बड़ा योगदान है जैसे जैसे उम्र बढ़ती है वैसे वैसे नेचुरल फर्टिलिटी कम होती जाती है थर्टी uh, के बियॉन्ड खास करके थर्टी फाइव के बियॉन्ड बहुत मुश्किल होता है नेचुरल कंसीव करना कुछ लोग कर सकते हैं पर ये मुश्किल होता जाता है ऐसे में टाइमली आई सही समय पे किया हुआ ट्रीटमेंट उनको अधिक से अधिक मदद कर सकता है हम तो ये फर्स्ट टाइम में सक्सेसफुल हो जाता है या कितनी बार इसमें एक्सपेरिमेंट किया पर साइकल सक्सेस रेट 50 55% होती है तो लगभग आधे आधे कपल को एक बार में रिजल्ट मिल है ऑन एवरेज कुछ कपल ऐसे भी होंगे जिनके टूटे चांसेस बहुत अच्छे होंगे इससे भी अच्छे कुछ के कम अच्छे थैंक यू जे सेंटर निघाला आहे तर आपला जो एक सामाजिक बेस आहे त्यामध्ये आपण सर्व मातृत्वाला खूप महत्त्व देतो आणि मातृत्व हे स्त्रीसाठी सुद्धा एक स्वप्न आहे आणि तिची इच्छा पण असते तर ज्या क्षणी मातृत्व निर्माण होण्यासाठी काही अडचणी येतात त्यावेळी आय व्ही एफ सेंटरसारखे जे ठिकाणं आहे हे स्त्रीला नवी मुंबई येथील खारघरमध्ये जर त्यांना जवळ आणि इतक्या ज्येष्ठ तज्ज्ञांच्या म्हणजे संरक्षणाखाली किंवा आपण म्हणू त्यांच्या काळजी घेतल्या जाईल तिची तर अशा वेळी हे निश्चितच त्या प्रत्येक स्त्रीसाठी फायदेशीर ठरणार आणि ज्यांना ज्यांना कोणाला या स्वरूपाचे समस्या असतील त्यांनी याचा निश्चितपणे लाभ घ्यावा असं मी सर्वांना आवाहन करेन में कहा बहुत ज्यादा खुशी आहे लास्ट छे सालोसे से मदरहुड खारगर हजार से खारगर में है एंड जैसे मैंने कहा कि अब तक हम लोग ने मोर देन सिक्स थाउजेंड डिलीवरीज वी हैव डन अराउंड टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड एन आई सी यू एडमिशन्स वी हैव डन सो देखा जाए तो एक रूफ के अंडर हमने मदर एंड चाइल्ड से रिलेटेड जो जो स्पेशलिटीज़ है वो हमने अवेलेबल करके रखी है सो नाउ एडिंग द आई वी एफ टू इट इट्स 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 प्लेजर फॉर अस एंड खारगर की जो पॉपुलेशन है काफ़ी लाइव वी हैव टचड ओवर लास्ट सिक्स ईयर्स तो ये जो है जो कपल्स में फर्टिलिटी का जो प्रमाण इनफर्टिलिटी रिलेटेड चैलेंजेस का जो प्रमाण बढ़ते जा रहा है तो क्यों ना कारगर में ही एक एक्सपर्ट सेंटर हम उनके लिए बनाएं ये थॉट प्रोसेस से हम ये लेकर आए आए हैं एंड वी आर एक्सट्रीमली थ्रिल्ड अबाउट इट काफ़ी खुशी